मैं दुनिया का कोना कोना देखना चाहता हूँ। पूरी जिंदगी निकल जाएगी ये सब करने में, बाकी सब कब करोगे? बाकी सब क्या? 22 तक पढ़ाई, 25 पे नौकरी, 26 पे छोकरी, 30 पे बच्चे, 60 पे रिटायरमेंट और फिर मौत का इंतजार। ऐसी घिसी पिटी लाइफ थोड़ी जीना चाहता हूँ। तो फिर तुम क्या चाहते हो लाइफ से? मैंने रफ्तार। मेरा फलसफा कंधे पे मेरा बस्ता, चला मैं जहाँ ले चला मुझे रास्ता, बूंदों पे नहीं गहरे